अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ चिकन वाइट कोरमा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके इंग्रेडिएंट्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मैंने दिए हैं, वहाँ आप चेक कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने 1 किलो चिकन लिया है, इसे मैंने अच्छे से धोकर इसके पीस कर लिए हैं। अब इसे मैरिनेट करते हैं। तो 1 कप दही डालेंगे, 1 टीस्पून काली मिर्च पाउडर और 1 टीस्पून नमक डालकर इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब ढक्कन ढककर 1 घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे ताकि मसाले इनमें अच्छी तरह से लग जाएं। अब मिक्सर जार में 10 काजू और 10 बादाम लेंगे। इसमें थोड़ा सी पानी डालेंगे और इसका पेस्ट बनाकर रख लेंगे। अब पैन में 1/2 कप ऑयल गरम करेंगे। इसमें 2 तेज़पत्ता, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 5 से 6 हरी इलायची, 1 बड़ी इलायची, 1/2 टीस्पून काली मिर्च डालकर 2 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। अब 2 मीडियम साइज की बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे। गैस की फ्लेम हम फास्ट रखकर इसे बस नरम करेंगे। इसे हमें ब्राउन नहीं करना है। हम क्योंकि वाइट कोरमा बना रहे हैं तो ये ब्राउन हो जाएगा तो ग्रेवी हमारी रेड हो जाएगी। इस वजह से हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है। प्याज नरम हो चुकी है। अब इसमें 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। 8 से 10 हरी मिर्ची को बीच से चीर के डालेंगे और 2 मिनट तक इसे फास्ट फ्लेम पर ही भुनेंगे। हरी मिर्ची आप आपके टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन डालेंगे। गैस की फ्लेम फास्ट कर लेंगे और चिकन को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब 1/2 टीस्पून गरम मसाला डालकर इसे भी अच्छी तरह भुनेंगे। चिकन का और दही का पानी छूट जाए जब तक हमें इसे भूनना है। देखिए चिकन का और दही का पानी भी छूट चुका है। तो हम फास्ट फ्लेम रखकर ही इसे अच्छी तरह से भूनकर इसका पूरा पानी सुखा लेंगे। अब चिकन का पानी भी सूख गया है और तेल भी साइड से छूट रहा है। चिकन भी 80% तक गल चुकी है और मसाले भी अच्छी तरह से भुने गए हैं। अब काजू और बादाम का पेस्ट डालेंगे। इसे भी 3 से 4 मिनट तक भुनेंगे। मसालों को हम जितना भुनेंगे चिकन में उतना ही टेस्ट आएगा और ग्रेवी उतनी ही टेस्टी बनेगी। अब 1/2 कप फ्रेश क्रीम डालेंगे। इसे भी 2 मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आप फ्रेश क्रीम की जगह घर में बनी हुई मलाई भी डाल सकते हैं। अब 1 टेबल स्पून कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके डालेंगे। इसे डालने से ग्रेवी में बहुत अच्छी खुशबू आती है। 1 मिनट तक इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब 1 गिलास भर के पानी डालेंगे। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और बॉईल आने देंगे। ग्रेवी को बॉईल आ रहा है तो ढक्कन ढककर 10 मिनट के लिए इसे स्लो फ्लेम पर पकने देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं तो देखिए तेल ऊपर आ गया है और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। ये देखिए कोरमे की कंसिस्टेंसी इतनी ही होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। तो बहुत ही इजी मेथड से और कम वक्त में वाइट चिकन कोरमा रेडी हो गया है। आप इसे पराठे या तंदूरी नान के साथ सर्व कीजिए। तो आपको मेरे वाइट चिकन कोरमा की रेसिपी कैसी लगी ये ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।